यार, कॉफ में कौन सी मेडिसिन देनी है? अब भी परेशान हो तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। देखो, कॉफ एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स है विच रिमूव्स इरिटेशन एंड फॉरेन बॉडी फ्रॉम एयरवेज। सो द गोल ऑफ ट्रीटमेंट इज फर्स्ट, सूदिंग द इरिटेटेड म्यूकोसा, सेकेंड, थिन एंड एक्सपेल म्यूकस, एंड थर्ड, काम द कॉफ रिफ्लेक्स। फॉर सूदिंग इफेक्ट हम यूज़ करेंगे फेरेंजियल डिमल्सेंट। ये मोस्टली ड्राई कॉफ में दी जाते हैं, लाइक हनी, लॉजेंजेस जैसे के विक्स एंड कॉफसिल्स एज नीडेड। नेक्स्ट, फॉर थिन एंड एक्सपेल म्यूकस वी यूज़ एक्सपेक्टरेंस। फर्स्ट, सिक्रीशन एनहांसर जैसे वासका, एंड सेकेंड, म्यूकोलिटिक्स फॉर वेट कॉफ जैसे के ब्रोमहेक्साइन 8 मिलीग्राम्स TDS। नेक्स्ट इज़ टू काम द रिफ्लेक्स हम यूज़ करेंगे एंटीटसिव्स। ये ड्रग्स डायरेक्टली कॉफ सेंटर पर एक्ट करती है और यूज़ सप्रेस करती है। एंटीटसिव्स मोस्टली नॉन प्रोडक्टिव और ड्राई कॉफ में प्रेफरेबल होते हैं, लाइक कोडियन 10 to 30 मिलीग्राम्स TDS, क्लोरफेनिरामाइन इन एलर्जिक कॉफ। विद दिस हम यूज़ कर सकते हैं ब्रोंकोडाइलेटर्स जैसे कि सैल्ब्यूटामॉल एंड टर्ब्यूटेलिन। सो नेक्स्ट टाइम कंफ्यूज मत होना, और हाँ, चैनल को फॉलो ज़रूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।